दोस्तों YouTube चैनल में आपका स्वागत है। हमारा चैनल है AR हीरो होंडा यामा। दोस्तों आज मैं प्राइमर गियर के बारे में बताऊंगा। स्प्लेंडर दोस्तों देखो, ये हमने पुराने वाला प्राइमर गियर निकाल दिया। इसमें हम ये प्राइमर गियर नया डाल रहे हैं क्योंकि इसका जो क्लच था इसमें आवाज़ आ रही थी, बहुत ज़्यादा खच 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 की आवाज़ आ रही थी। जो क्लच छोड़ते हुए गियर में डालते हुए सारा आवाज़ ज़्यादा आती है, तो आप क्या करो, प्राइमर गियर और ये क्लच कटोरा चेंज कर लो।
दोस्तों देखो ये अब हमारा पूरा क्लच फिटिंग हो चुका। दोस्तों ये हमने पूरा कंप्लीट कर दिया क्लच। और अब देखते हैं इसके साउंड के बारे में। क्लच की साउंड जहाँ तक की उम्मीद है बिल्कुल बेहतरीन हो गई हो। और जो पूरा सेट डाल देंगे और भी अच्छी आवाज़ हो जाएगी, लेकिन इसमें 19-20 की आवाज़ ज़रूर रहती है। हमने एक प्राइमर गियर डालाना है इसमें, और जो पूरा सेट डाल दे तो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। और जो इसकी इनपुट शाफ्ट ख़राब हो जाए तो उसे भी बदल दें आप। हाँ, और हमारी ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, ठीक है दोस्तों। और हम वीडियो ऐसे ही डालते रहेंगे, अच्छी से अच्छी वीडियो, ठीक है दोस्तों।